हेलो गाइस, अब आपके लिए लेकर आई हूँ पाठ 8 दो चिड़िया। और इसके हम पहले करेंगे क्वेश्चन आंसर। मौखिक प्रश्न। कौन सी चिड़िया पिंजरे में थी? घर की चिड़िया। किसके बंधन में फंसने से मना किया? वन की चिड़िया ने। लिखित प्रश्न। वन की चिड़िया घर की चिड़िया से क्या बोली? वन की चिड़िया घर की चिड़िया से बोली कि तुम पिंजरे को छोड़कर मेरे साथ वन में चलो। घर की चिड़िया क्यों उदास थी? घर की चिड़िया पिंजरे में बंद रहने के कारण उदास थी। कविता के द्वारा कवि को क्या संदेश दे रहा है? कविता के द्वारा कवि स्वतंत्रता का संदेश दे रहा है। कविता की पंक्तियाँ पूरी करो। घर की चिड़िया थी पिंजरे में, वन की चिड़िया वन में, मिली अचानक एक दिवस पे वे कुछ विधि के मन में मैं क्यों फंसूँ भला बंधन में। वन की चिड़िया बोली हो उदास पिंजरे की चिड़िया, मन ही मन में रोली। उसके बाद उसके वाक्यों का प्रयोग है, ये भी आप अपने आप कर सकते हैं। और बात भाषा की। कविता में दिए गए शब्दों के तुकांत शब्द मन धन, संग रंग, बात रात, सुन धुन, घर पर, बस रस। दिए गए शब्दों के समानार्थी शब्द गृह यानी घर, दिन यानी दिवस, जंगल वन, कैद बंधन, साथ यानी संग, दुखी उदास। उसके बाद निर्देशानुसार उत्तर लिखिए। कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है? उदासी। उदास का समानार्थी शब्द क्या होता है? दुखी। बंधन का विलोम मुक्ति। विशेषण शब्द छांटिए इसमें उदास। थैंक यू गाइज। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू।